तो भाई लोग तेज़ी से बारिश हो रही है और बारिश में भीगते हुए जा रहे हैं, अच्छा भी लग रहा है। ये देख सकते हैं यहाँ का एरिया, पहाड़ी एरिया कैसा है यहाँ का। बहुत लोग यहाँ पे घूमने के लिए आए हैं। नहीं वहाँ पे नहीं जाएंगे, अब चलेंगे सीधा। घूम लिए इतना काफ़ी है, ये काफ़ी अच्छी जगह है। लेकिन बहुत जल्दी जल्दी बारिश हो रही है यहाँ पे, इतना ज़्यादा कोहरा आ गया था कुछ दिख भी नहीं रहा था। बाइक तो उधर ही खड़ा करके आए हैं, चलेंगे बाइक लेंगे वहाँ से। यहाँ एक ढाबा है, वहीं पे बाइक खड़ा किए हैं, तो यहाँ से चलेंगे बाइक लेके, क्योंकि आगे रास्ता भी बहुत ख़राब है। और बाइक लचटा है क्या मुड़िया नीचे का? हाँ बस। तो भाई लोग ये देख सकते हैं कितना खतरनाक रास्ता है। अब बारिश के मौसम में अब कभी नहीं आएंगे यहाँ पे, या फिर आएंगे ठंडी में। ठंडी में सही रहता है।